कोई माफी मांगने आ जाए तो देर न करना, फौरन माफ करना। और तुमसे खता हो जाए तो माफी मांगने में देर न करना। कोई तुमसे ज्यादती हो जाए तो माफी मांगने में देर न करना। और तुम पर ज्यादती करके कोई माफी मांगने आ जाए तो माफ करने में देर न करना। अल्लाह की रहमत तुम्हें ऐसे छांव में ले लेगी।